अभी तक हमारी बिल्डिंग क्यों नहीं हो पाई, ये जानने के लिए लास्ट तक भी लोग देखें। तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। आज हमारा मुर्गी फार्म बनाने का डे 6 होता है। आज हमारे साथ कोई नहीं आया हुआ था, आज हम अकेले ही आए हुए थे, तो आज हमें अकेले ही काम करना पड़ेगा। तो अपने हथियार उठा के हम लग जाते हैं काम पर। कल हमारी दूसरी लाइन भी कंप्लीट हो गई थी, तो बीच के पाइप गाड़ने के लिए हम बीच में भी गड्ढा करने लगते हैं। काफी मेहनत करने के बाद हमने 10-12 गड्ढे खोद लिए। बाकी बचे गड्ढों में हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल देते हैं, ताकि कल गड्ढे खोदने में थोड़ा हमें आसानी हो। तो बार बार पानी ला के हम सारे गड्ढों में डाल देते हैं। सारे गड्ढों में पानी डालने के बाद हम घर चले जाते हैं। आज 3 दिन के बाद हमारे बिल्डिंग वाले भैया आए हुए थे, क्योंकि हमारे गांव में 3 दिन से बारिश की वजह से लाइट नहीं आ रही थी। तो आज ये अपना पूरा काम खत्म करके ही जाएंगे।